क्या आप जानते हैं कि हिचकी असल में एक छोटी सी बॉडी ग्लिच है। होता ये है कि जब डायफ्राम मसल अचानक कॉन्ट्रैक्ट करता है तो लंग्स में हवा फोर्सफुली पुश होती है, फिर वोकल कॉर्ड्स इंस्टेंट क्लोज हो जाते हैं और वही हिचकी की आवाज़ निकलती है। यानी हिचकी एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो बॉडी कंट्रोल नहीं कर पाती। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हिचकी का असल वजह अभी तक साइंस को भी 100% क्लियर नहीं। स्ट्रेस, फास्टिंग, ईटिंग या सडन टेम्परेचर चेंज भी ट्रिगर कर सकता है। मतलब एक सिंपल सी हिचकी भी एक साइंटिफिक मिस्ट्री है।